वारिसनगर विधानसभा क्षेत्र के समस्त पूज्य गुरुजन, प्रबुद्धजन, अभिभावकगण, जनप्रतिनिधिगण, महिलाएं एवं बहनों तथा प्यारे छोटे छोटे बच्चों, आप सबों के श्री चरणों में कोटि कोटि चरण स्पर्श चरण वंदना। वारिसनगर विधानसभा क्षेत्र की आवाज आपके द्वार तक। आपके सपनों का आधार शिक्षित बिहार, विकसित बिहार। बेहतर शिक्षा, बेहतर टेक्नोलॉजी, बेहतर बिहार, बेहतर भारत। शिक्षित होगा बच्चा तो विकसित होगा बिहार। एक बच्चा, एक शिक्षक, एक कलम और एक किताब दुनिया बदल सकती है। स्वर्ग दूतों की भूमि और तपोस्थली बिहार की उर्वरा धरती पर उपेक्षित बिहार को अपेक्षित बनाने हेतु भारत के प्रत्येक राज्य में बिहार शिक्षा यात्रा को लेकर हमारा संकल्प भारत भ्रमण शिक्षा यात्रा की मशाल लिए लेखनी के माध्यम से अलख जगा रहे आपका सहचर, आपका दास अभिनव राज। धन्यवाद।